सोने से पहले इन डिब्बों में अलग अलग सामान रख देता हूँ। हाँ, इसमें 50 रुपए रख देता हूँ। तो इस लाल वाले डिब्बे में ढेर सारी टॉफियाँ रख देता हूँ। अब मैं इस हरे वाले डिब्बे में क्या रखता हूँ? हाँ, आइडिया, इसमें खाली पन्नी रख देता हूँ। इस वाले डिब्बे में 50 लाख वाली चेन रख देता हूँ, वैसे भी कोई ढूंढ नहीं पाएगा। अरे